दोस्तों आज हमारे पास पैसेंजर गाड़ी आ चुकी है। हमारे पैसेंजर 3 लोग हैं। सबसे पहले मुर्गी को बीच वाले डिब्बे में बैठाते हैं, फिर कछुए को पीछे बिठाएंगे। चलिए पीछे बिठा देते हैं और आखिर में इसको आगे बिठा देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा चतुर और चालाक है। अब गाड़ी को फिर स्टार्ट करते हैं। फिर से दोस्तों एक नई गाड़ी आने वाली है और नए पैसेंजर आने वाले हैं। नए पैसेंजर 3 लोग रेडी हो चुके हैं। सबसे पहले हम तोते को आगे वाले सीट पर बैठाते हैं, फिर हाथी को पीछे वाली सीट पर बिठाते हैं और लास्ट में ऊँट को बीच में बिठा देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शरारती है। इसको राजस्थान का जहाज भी बोला जाता है। गाड़ी फुर। अब दोस्तों नए पैसेंजर फिर से आने वाले हैं। ये देखिए 3 पैसेंजर और आ गए। फिर गाड़ी भी आ चुकी है। सबसे पहले मोर को आगे वाली सीट पर बैठाते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सुंदर दिखता है। अब हम चूहे को बीच वाले सीट पर बिठा देते हैं। अब इसको पीछे बिठा देते हैं क्योंकि ये ज़्यादा मोटा है। मोटे आदमी को हमेशा पीछे बिठाना चाहिए। चलिए गाड़ी फुर। अब फिर से नए पैसेंजर आने वाले हैं। देखिए नए पैसेंजर 3 लोग फिर से आ गए। अब पीछे वाली सीट पर इस घोड़े को बिठा देते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज भागता है। अब शेर को आगे बिठा देते हैं क्योंकि शेर जंगल का राजा होता है। और इसको हम बीच में बिठा देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। अब फिर से गाड़ी हुई फुर। अब फिर से नई गाड़ी आने वाली है और नए पैसेंजर आने वाले हैं। ये देखिए आ चुके हैं। इसमें सबसे प्यारा तोता है, इसको बिठाते हैं पीछे। फिर इस मोटे भेड़ियों को बीच में बिठा देते हैं और इसको आगे बिठा देते हैं। जल्दी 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 बैठो, जल्दी बैठो, जल्दी बैठो। गाड़ी फुर फुर स्टार्ट स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट। फिर से नई गाड़ी आने वाली है और नए पैसेंजर आने वाले हैं। नए पैसेंजर आ चुके हैं। गाड़ी भी आ गई है। सबसे पहले हम कबूतर को बैठाते हैं पीछे वाली सीट पर और उल्लू को बैठाते हैं फर्स्ट वाली सीट पर और इसको बीच में बिठा देंगे। फुर गाड़ी फुर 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 फुर। चालू हो गई गाड़ी, चालू हो गई, चालू हो गई, चालू हो गई, चालू फुर फुर। अब फिर से नई गाड़ी आने वाली है और नए पैसेंजर आने वाले हैं। ये देखिए नए पैसेंजर आ गए। मेरी गौ माता भी है। इसको आगे वाली सीट पर बिठाएंगे और इसको बहुत तेज तराग है, इसको बीच वाली सीट पर बिठाएंगे। चलिए बैठ जाओ, बैठ जाओ, बैठ जाओ। और पांडा को लास्ट में पीछे बिठाएंगे। पांडा बहुत देखने में सुंदर होता है। पांडा को हम पीछे बिठा दिए। चलिए गाड़ी फुर फुर स्टार्ट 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 फुर। फिर से नए पैसेंजर और नई गाड़ी आने वाली है। नए पैसेंजर आ चुके हैं। गोरिल्ला भी आ चुका है, गिलहरी भी आ चुकी है और गधा भी आ चुका है। सबसे पहले हम बैठाते हैं इसको आगे क्योंकि ये ज़्यादा मोटा है, भारी है। फिर इसको बैठाते हैं बीच में ये क्योंकि ये गधा है। गधा को हमेशा बीच में बैठाना चाहिए। और ये चतुर और चालाक है, इसको पीछे बिठा देते हैं। चलिए गाड़ी फुर स्टार्ट। 3 पैसेंजर बैठ गए। फुर स्टार्ट स्टार्ट स्टार्ट। फिर से नई गाड़ी आने वाली है। नए पैसेंजर भी आ चुके हैं। अब इसको बिठाते हैं हम सबसे आगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोटा है, भारी है। भारी आदमी को हमेशा आगे बिठाना चाहिए। और इसको बिठा देते हैं बीच में क्योंकि ये उल्लू है। इसको दिन में दिखाई नहीं देता है, रात में दिखाई देता है। इसको बीच में बिठाना चाहिए और ये बहुत ज़्यादा सुंदर है, इसको पीछे बिठा दीजिए। अब चलिए पैसेंजर बैठ गए हैं। फिर से गाड़ी स्टार्ट करते हैं। चलिए फिर से नई गाड़ी आने वाली है। नए पैसेंजर आ चुके हैं। इस बार मोटे को आगे बिठाएंगे। इसमें मोटा है ये। इस मोटे को आगे बिठा दीजिए। इसको क्या बोलते हैं कमेंट में बताइए। और इसको क्या बोलते हैं इसको भी कमेंट में बताइए। इसको बिठा देते हैं बीच में। और इसको तो सब लोग जानते हैं, ये चूहा है। इसको बहुत ज़्यादा चुलबुली मची रहती है, इसको पीछे बिठा देते हैं। गाड़ी फुर फुर। फिर से नई गाड़ी आने वाली है। चलिए नई गाड़ी आ गई। फिर से नए पैसेंजर 3 लोग आ गए हैं।
सबसे पहले कबूतर को बैठाएंगे आगे, मोर को बैठाएंगे बीच में और गधे को बैठाएंगे पीछे। गधे लोग कहाँ रहते हैं? हमेशा पीछे रहते हैं। ठीक, चलिए मोर को बिठा देते हैं। बहुत मोर सुंदर भी होता है। गधे चलिए आप पीछे, आपका सीट पीछे है, पीछे बुलाहटा है। चलिए चलिए, बैठ गया गधा। गाड़ी में 3 पैसेंजर बैठ गई, गाड़ी खुल गई। फिर से नई गाड़ी आने वाली है। 3 पैसेंजर आ चुके हैं। इस पैसेंजर में 2 लोग बहुत ज़्यादा खास हैं क्योंकि एक बहुत ज़्यादा भारी भरकम है, इसको आगे बैठाना चाहिए। चलिए आगे बैठा दिए। इस गिलहरी को बिठाते हैं पीछे, पांडा को बिठाएंगे बीच में। चलिए पांडा बीच में बैठ गया, गिलहरी गई पीछे। चलिए पीछे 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 पीछे। चलिए गाड़ी खुल गई, गाड़ी खुल गई, गाड़ी खुल गई, फिर गाड़ी खुल गई। अब नई गाड़ी आने वाली है। चलिए नई गाड़ी आ गई, 3 पैसेंजर भी आ गए। सबसे पहले तोते को बैठाते हैं आगे वाली सीट पर, गौ माता को बैठाते हैं बीच में। चलिए तोते महाराज, चलिए चलिए चलिए, आप आगे चलिए, आगे चलिए, आगे चलिए, चलिए आगे आपका सीट है, आगे आगे। कछुए को बैठाते हैं पीछे। चलिए मंद महाराज, धीरे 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 पीछे आप बैठिए। गाड़ी में 3 पैसेंजर बैठ गए, गाड़ी खुल गई। फिर से एक नई गाड़ी आने वाली है। नई गाड़ी आ गई, 3 पैसेंजर भी आ गए। आगे वाली सीट पर कौन बैठेगा? बीच में तो मुर्गे बैठ गई। आगे वाली सीट पर कौन बैठेगा? ये सांड बैठेगा, सांड। चलिए बैठो बैठो बैठो। हाँ जी, हाथी बैठेगी कहाँ पर? पीछे वाली सीट पर। हाथी बहुत ज़्यादा भारी होती है, मोटे और भारी लोगों को हमेशा पीछे बिठाना चाहिए। चलिए गाड़ी खुल गई। चलिए अब नई गाड़ी आ गई, नई पैसेंजर भी आ गए। आगे कौन बैठेगा जल्दी बताओ? आगे ये घोड़ा बैठेगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा तेज भागता है। बीच में कौन बैठेगा जल्दी बताओ जल्दी? जंगल के राजा शेर बैठेंगे। ओए होए। पीछे कौन बैठेगा? आप बैठिएगा, बहुत क्यूट हैं आप। इसको क्या बोलते हैं कमेंट में बताइए। चलिए गाड़ी खुल गई, गाड़ी खुल गई। नई गाड़ी आने वाली है, नए पैसेंजर भी आने वाले हैं। नई गाड़ी आ गई, नए पैसेंजर भी आ गए। आगे कौन बैठेगा जल्दी बताओ? आगे ऊँट को बैठाना चाहिए। चलिए ऊँट महाराज आप आगे चलिए। बीच में कौन बैठेगा? ये गिलहरी बैठेगी। चलिए आप बैठ जाइए, बीच में बैठिए। और तोते महाराज आप कहाँ बैठिएगा? आपको पीछे जगह है, आप बहुत क्यूट हो, आप पीछे चल जाइए, पीछे चल जाइए। चलिए गाड़ी में 3 लोग सवार हो गए, गाड़ी खुल गई। गाड़ी खुल गई। चलिए नई गाड़ी आने वाली है, नए पैसेंजर भी आने वाले हैं। नए पैसेंजर आ गए, नई गाड़ी भी आ गई। चलिए कौन कौन कहाँ कहाँ बैठेगा जल्दी से बैठा देते हैं। ऊँट बैठेगा बीच में, तोते महाराज बैठेंगे आगे। चलिए आपका आगे सीट है, और कबूतर महाराज बैठेंगे पीछे, आपका पीछे सीट है। चलिए जल्दी चलिए, जल्दी चलिए प्लीज़, जल्दी चलिए। चलिए बैठ गए। चलिए गाड़ी फिर स्टार्ट करते हैं। फिर स्टार्ट स्टार्ट। नई पैसेंजर और नई गाड़ी आने वाली है। चलिए नए पैसेंजर आ गए और नई गाड़ी भी आ गई। आगे इस बार हाथी को बिठाना है। ठीक, एलिफेंट को अब की बार आगे बिठाते हैं। ठीक, अब की बार बैठाते हैं गिलहरी को बीच में। चलिए आप बीच में बैठ जाइए। और इस तोते महाराज को हमेशा की तरह पीछे ही बैठना पड़ रहा है। आप चलिए पीछे महाराज, चलिए। अगली बार आपका सीट आगे होगा। चलिए गाड़ी खुल गई। चलिए नई गाड़ी और नई सवारी आने वाले हैं। नई गाड़ी आ गई, नई सवारी भी आ गए हैं। अब की बार हमेशा की तरह घोड़े महाराज को आगे बैठाते हैं। मुर्गी हमेशा बीच में ही बैठती है। गौ माता कभी कभी पीछे भी बैठ जाएंगी। चलिए चलिए चलिए, आप आगे बैठ जाइए। गौ माता को पीछे की ओर प्रस्थान करना होगा। चलिए बैठ जाइए। चलिए बैठ गए तीनों लोग। गाड़ी स्टार्ट। अब नई गाड़ी आने वाली है, नए पैसेंजर भी आने वाले हैं। चलिए नई गाड़ी आ गई। ओके, अब की बार पांडा को बिठाते हैं आगे। पांडा बहुत दिखने में क्यूट भी है। चलिए हमेशा की तरह गधा बीच में बैठेगा, और इसको बिठाते हैं पीछे। ये बहुत ज़्यादा शैतान है। चलिए गाड़ी पर बैठ गए। नई गाड़ी और नई सवारी आने वाले हैं, आ गए। इस बार मोर को बिठाते हैं आगे।
मोर बहुत क्यूट है। चलिए मोर आगे बैठ गया। जंगल के राजा शेर को बीच में बैठना है। चलिए बीच में आप बैठ जाइए। और इस गोरिल्ला को हमेशा की तरह पीछे बैठना पड़ रहा है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मोटा और भारी भरकम है। चलिए गाड़ी खुल गई और नई गाड़ी आने वाली है, नई सवारी भी आने वाले हैं। नई सवारी आ गए, नई गाड़ी भी आ गई। इसमें आगे कौन बैठेगा? चूहे महाराज बैठेंगे। चूहे महाराज आगे बैठ जाइए। इसको तो बीच में बिठाना है लेकिन चूहे महाराज को आगे बिठाना है। चूहे महाराज चलिए चलिए चलिए, इसको पीछे बिठाना है। चलिए चूहे महाराज बाद में बैठेंगे, थोड़ा लेट बैठते हैं। चलिए आपको आगे बैठाना है। चलिए बैठ जाइए। गाड़ी खुल गई। स्टार्ट, गाड़ी स्टार्ट। चलिए फिर से नई गाड़ी और नई सवारी आ गए। इस बार किसको कहाँ कहाँ बैठाना है आप बताइएगा। कछुए महाराज की सीट बीच में है और इसको मोटा को पीछे बिठा दो। ये आप बीच में बैठ जाइए। अब इसको आगे बिठा देते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्यूट है। चलिए आप आगे बैठ जाइए। चलिए गाड़ी को पूरा स्टार्ट करते हैं। चलिए फिर से नई गाड़ी और नई सवारी आ गए। इस बार किसको किसको कहाँ बिठाना है आप बताइए। सबसे पहले बिठा देते हैं इसको आगे। चूहे महाराज को बिठाएंगे। नहीं गिलहरी को बिठाएंगे बीच में। चूहे नहीं है, गिलहरी है। और उल्लू को बिठाएंगे पीछे। चलिए बिठा देते हैं। चलिए फटाक से बैठ जाइए महाराज, आप बैठ जाइए। चलिए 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 जल्दी, चलिए जल्दी, चलिए जल्दी। ओके, फिर गाड़ी स्टार्ट।